इश्क की किताबों में बात ये लिखी है, गर जुनून ना हो तो इश्क ही नहीं है। इश्क जो हुआ तुझसे तो लगा यही है, तेरा नाम सच है बस तू ही सही है। तेरा इश्क इश्क तेरा है, रंग सबसे गहरा है केसरी सवेरा। ये इश्क इश्क तेरा एक खनखनाता गहना, अब और क्या है कहना है केसरी सवेरा। ये इश्क इश्क तेरा।